10 से 12,000 के आसपास का बजट है जिसमें आप ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड काम करना चाह रहे हैं, यानी फोटोशॉप इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, मल्टीटास्किंग करना है, इंटरनेट सर्फिंग करना चाहते हैं या ट्रेडिंग जैसे काम को करना चाह रहे हैं, किसी कॉमर्शियल प्लेस में यूज करना है, आपको स्टूडियो में यूज करना है या किसी साइबर कैफे में मेन पीसी की तरह इस्तेमाल करना है, तो आज जो मैं आपको 10 से 12,000 के रेंज में पीसी बताने वाला हूँ, इस पीसी में आप इस तरह के सारे काम को इजिली कर सकते हैं। साथ ही आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले ये अपग्रेडेशन को भी सपोर्ट करता है, यानी कुछ बढ़ाना चाहे फ्यूचर में रैम, स्टोरेज, प्रोसेसर, ग्राफिक्स का कुछ भी अपग्रेड करना चाहे तो इजीली अपग्रेड कर सकते हैं। सबसे मेन बात, इस पीसी में हम जितना भी कंपोनेंट इस्तेमाल करने वाले हैं सारा ब्रांडेड ट्रस्टेड कंपनी की होने वाली, यानी प्राइस के चक्कर में हम क्वालिटी में किसी भी तरह कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाले। नमस्कार, मैं रवि, स्वागत है आपका हमारे चैनल एनसीएल कंप्यूटर में। बने रहे वीडियो में आज तक। स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। आज के इस पीसी में हम जो प्रोसेसर इस्तेमाल कर रहे हैं वो है इंटेल कोर i5 का 3rd जनरेशन का प्रोसेसर। इस प्रोसेसर में आपको 4 कोर और 4 थ्रेड्स देखने को मिलते हैं। इस प्रोसेसर में आपको 6 MB की कैचे मेमोरी देखने को मिल जाती है। साथ ही ये प्रोसेसर 3.2 GHz बेस्ड प्रोसेसर है। इस प्रोसेसर की वारंटी आपको 1 साल की देखने को मिल जाती है। बात करूं इस प्रोसेसर की इंडिविजुअल प्राइसिंग की तो 1580 रुपए के आसपास ये प्रोसेसर ऑनलाइन या ऑफलाइन इजिली अवेलेबल हो जाएगा। ये प्रोसेसर मल्टीटास्किंग से रिलेटेड सारे काम को करने के लिए कैपेबल होने वाला है मिड रेंज में। इसके साथ इस पीसी में हम जो मदरबोर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं वो है Zebronics ब्रांड का H61M2। इस मदरबोर्ड में आपको डुअल चैनल का 2 रैम स्लॉट देखने को मिलता है, जिसमें आप मैक्सिमम 16 GB तक का रैम अपग्रेड कर सकते हैं। इस मदरबोर्ड में आपको एक PCI स्लॉट भी देखने को मिलता है। अगर आप फ्यूचर में ग्राफिक्स कार्ड वगैरह इंस्टॉल करना चाहे तो इजीली कर सकते हैं। इस मदरबोर्ड में आपको डिस्प्ले आउटपुट्स के 2 ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, एक HDMI का और एक VGA का, यानी बिना ग्राफिक्स कार्ड लगाए भी आप इस पीसी में 2 स्क्रीन कनेक्ट करना चाहे तो इजीली कर सकते हैं। इस मदरबोर्ड में आपको एक NVMe का स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। इस मदरबोर्ड की वारंटी आपको 2 साल की देखने को मिलती है। बात करूं इस मदरबोर्ड की इंडिविजुअल प्राइसिंग की तो 1400 रुपए के आसपास ये मदरबोर्ड ऑनलाइन या ऑफलाइन इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इसके साथ इस पीसी में हम 8 GB का DDR3 वेरिएंट का फ्रंटेक ब्रांड का रैम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि 1600 मेगाहर्ट्ज बेस्ड रैम है। इसकी वारंटी आपको 3 साल की देखने को मिल जाती है। बात करूं इस रैम की इंडिविजुअल प्राइसिंग की तो 1950 रुपए के आसपास ये रैम ऑनलाइन या ऑफलाइन इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इस पीसी में हम 256 GB की NVMe SSD इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि स्कूडा स्टारलाइट ब्रांड का होने वाला है। स्पीड और परफॉर्मेंस में हमें किसी भी तरह कॉम्प्रोमाइज नहीं करना था, इसलिए हम इस पीसी में NVMe SSD का इस्तेमाल कर रहे हैं। बात करूं इस SSD की इंडिविजुअल प्राइसिंग की तो 5799 रुपए के आसपास ये SSD ऑनलाइन या ऑफलाइन इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इसकी वारंटी आपको 3 साल की देखने को मिल जाती है। इसके साथ ही इस पीसी में हम मिड टावर ATX कैबिनेट इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि फ्रंटेक ब्रांड की तरफ से आने वाला है, जिसमें आपको USB 2.0 का सपोर्ट, पावर बटन, रीस्टार्ट बटन, ऑक्स इन और माइक इन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी काफी बेहतरीन है, काफी कॉम्पैक्ट डिजाइन में ये बेस्ड कैबिनेट है। एयर वेंटिलेशन काफी बेहतरीन है, काफी कम स्पेस में ये CPU एडजस्ट हो जाने वाला है। ये कैबिनेट फ्रंटेक ब्रांड की तरफ से आने वाला है। बात करूं इस कैबिनेट की इंडिविजुअल प्राइसिंग की तो 900 रुपए के आसपास ये कैबिनेट ऑनलाइन या ऑफलाइन इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इन सभी कंपोनेंट्स को पावर सप्लाई करने के लिए हम इस पीसी में 500 वाटेज का पावर सप्लाई इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि एंटी वैल्यू ब्रांड की तरफ से आने वाला है, जिसका मॉडल Eco 500 है। इन सभी कंपोनेंट्स को 500 वाटेज का पावर सप्लाई प्रॉपर्ली पावर सप्लाई कर देगा। पीसी स्पीड परफॉर्मेंस प्रॉपर्ली तभी दे पाएगा जब सारे कंपोनेंट्स को प्रॉपर्ली पावर मिलेगा। इसलिए हम इस पीसी में पावर सप्लाई में किसी भी तरह कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे हैं। इस पावर सप्लाई की वारंटी आपको 3 साल की देखने को मिल जाती है। बात करूं इस पावर सप्लाई की इंडिविजुअल प्राइसिंग की तो ये पावर सप्लाई 1000 रुपए के आसपास ऑनलाइन या ऑफलाइन इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इसके साथ ही आज का ये पीसी बिल्ड कंप्लीट होता है। बात करूं इस पीसी की प्राइसिंग की तो 12,499 में ये कंप्लीट पीसी बिल्ड होने वाला है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। अगर आपका भी बजट 12,000 के आसपास का था, जिसमें मल्टीटास्किंग से रिलेटेड, फोटोशॉप से रिलेटेड, ऑनलाइन जितने भी इंटरनेट सर्फिंग से रिलेटेड, ऑनलाइन फॉर्म भरना, डेटा एंट्री, DCA, DTP, टैली, इस तरह के सारे काम को करना चाहते थे एक ही सिस्टम में 12,000 के आसपास का बजट में, तो आज का ये पीसी बिल्ड आपके लिए परफेक्ट चॉइस होने वाला है। इसमें ये सारा काम इजीली कर सकते हैं। साथ ही सबसे मेन बात, इस पीसी में आप इंटेल कोर i3 से लेकर के i7 तक के प्रोसेसर को अपग्रेड कर सकते हैं। रैम 4 GB से लेकर के 16 GB तक का रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। ग्राफिक्स कार्ड ऐड कर सकते हैं। साथ ही 2 डिस्प्ले आउटपुट भी निकाल सकते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो ये पीसी फ्यूचर रेडी है। फ्यूचर में कुछ भी अपग्रेड करना हो तो इजीली कर सकते हैं। सबसे मेन बात, इस पीसी में हमने जितना भी कंपोनेंट इस्तेमाल किया है सारा ब्रांडेड ट्रस्टेड कंपनी की इस्तेमाल की, यानी क्वालिटी में हमने किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है, ताकि स्पीड परफॉर्मेंस में हमें किसी भी तरह का चैलेंज देखने को ना मिले। इस पीसी का परचेस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। अगर आप ये पीसी ऑफलाइन हमारे स्टोर से परचेस करना चाहते हैं तो हमारे स्टोर का नाम है एनसीएल कंप्यूटर, जो कि रांची झारखंड में है। स्टोर का एड्रेस और सारा डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां से चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप इस पीसी को कैश ऑन डिलीवरी में लेना चाह रहे हैं या इजी EMI पे फाइनेंस कराना चाह रहे हैं तो ये सारा ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल है। स्क्रीन पे हमारे सेल्स एक्सपर्ट का नंबर फ्लैश हो रहा है, वहां से आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
हैं। अगर आप इस पीसी में किसी भी तरह का चेंजिंग कराना चाहते हैं, कस्टमाइजेशन कराना चाहते हैं, मॉनिटर ऐड करना चाहते हैं, कीबोर्ड ऐड करना चाह रहे हैं, कुछ भी कस्टमाइजेशन कराना चाहते हैं, तो सेल्स एक्सपर्ट से बात करके आप अपने नीड रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग पीसी में कस्टमाइजेशन करा सकते हैं। बात करूं इस पीसी की सर्विस या वारंटी के बारे में, तो हम जो आपको जीएसटी बिल प्रोवाइड करते हैं, उस बिल के माध्यम से इस पीसी में यूज हो रहे जितने भी कंपोनेंट्स हैं, उन सभी कंपोनेंट्स के ऑफिशियल सर्विस सेंटर से वारंटी क्लेम कर सकते हैं। अगर आप ये पीसी ऑफलाइन हमारे स्टोर से बिल्ड कराते हैं, तो हमारे स्टोर भी विजिट करके इस पीसी की सर्विस या वारंटी क्लेम कर सकते हैं। पीसी परचेज करना चाह रहे हैं तो पीसी का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आज का इन्फॉर्मेशनल वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके मन में अभी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछे। हम इस चैनल पे इस तरह के वीडियोस लगातार लाते रहते हैं। तो अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ।